मेरे खाली पेट में दिमाग के बत्ती नहीं जलती, तुम कुछ करो। उड़ी बाबा, कभी कभी ऐसा लगता है कि संसार का सबसे ज्यादा समोसा खाने वाला आदमी मोटू है। ऐसा पता लगाने का हमका 20 साल का तजुर्बा है। ये बताओ, नेपाल में कागती बहुत मिलता है, ये कागती क्या होता है? उड़ी बाबा, इतना भी पता नहीं है का? ये लेमन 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 माने कागती, इसको खाओगे तो पाओगे बहुत ताकती, इसको बोलते हैं कागती। ऐसा पता लगाने का हमके 20 साल का तजुर्बा है। शाबाश, ये बताओ, नेपाल में दूध दही बहुत मिलता है, क्या होता है ये दही? उड़ी बाबा, इतना भी पता नहीं है का? दूध को पारो घेर घुर इन द नाइट बिहान देखो तो वेरी टाइट, इसको बोलता है दही। ऐसा पता लगाने का हमका 20 साल का तजुर्बा है। ये बताओ, कल को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? उड़ी बाबा, इतना भी पता नहीं है का? कल को इंग्लिश में टुमारो बोलते हैं। ऐसा पता लगाने का हमका 20 साल का तजुर्बा है। शाबाश शाबाश। तो ये बताओ, परसों के इंग्लिश में क्या बोलते हैं? उड़ी बाबा, इतना भी पता नहीं है का? टुमारो को एक और मारो परसों हो जाएगा। ऐसा पता लगाने का हमका 20 साल का तजुर्बा है। जान बनेगा डान, जान बनेगा डान। चलो ये बताओ, लड़का खूबसूरत होती है कि लड़की? ऐसा भी पता नहीं है क्या जान? नेचुरली लड़की खूबसूरत होती है। नहीं नहीं, ये सब ब्यूटिशियन वालों का कमाल है, जो पुरानी बिल्डिंग को भी नया कर देते हैं। चलो चलो ये बताओ, हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री रात में एक्सरसाइज क्यों करते हैं? ऐसा भी पता नहीं है क्या? क्योंकि वो पीएम है, एएम नहीं। चलो ये बताओ, नेपाल का नेपाल नाम कैसे हो गया? आइडिया, ऐसा भी पता नहीं है क्या जॉन? 1919 वर्ष में यहाँ भूकंप जाता है, लोग पाल के अंदर सो जाते हैं, इसलिए देश का नाम नेपाल हो गया। चलो चलो A to Z तक ABCD कहे के बताओ। ABCD EHIJKLMNOPQRSTUVWXYZ। बेवकूफ कहीं का, GF कहाँ गया? GF है नहीं तो मैं कहाँ से ला कर दूं तुम्हें? अरे भाया, हमको 20 रुपए दे दो, चाय पीनी है। 20 रुपए क्यों मांग रहा है बे? चाय तो 10 रुपए में मिलता है ना। अरे भाया, मेरी गर्लफ्रेंड भी है। ओए, मेरी गर्लफ्रेंड नहीं होता है बे, मेरी क्रिसमस होता है। भिखारियों ने कब से गर्लफ्रेंड बनाना शुरू किया बे? अरे भाया, हम भिखारियों ने गर्लफ्रेंड नहीं बनाया, गर्लफ्रेंड ने हमको भिखारी बना दिया। कैसे? आया माँ, कैसे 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 कैसे? तुझे भारत माता की कसम है, बालेताओ इम्पॉसिबल। पुरपुरी नगर वासी की कसम है, बालेताओ इम्पॉसिबल। पीछा करो, चिंगम के चमगू से बचना इम्पॉसिबल। कैसे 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 कैसे? जब बिहार के आदमी पानी के अंदर जाता है तो पानी के मछली क्यों बाहर आता है? ओ यार, कसम मरीजों की, ओ मोटू मेरी यार, मेरी प्राण, मेरी यार, मेरी चिंगम शहर हुई। वो आपको इतना ही पता नहीं क्या? वो बिहार के आदमी इतना काला होते हैं कि पानी में जाते ही पानी में अंधकार पड़ जाता है, इसलिए मछली बाहर आता है। कैसे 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 कैसे? चलो ये बताओ कि लव का आविष्कार कहाँ हुआ था? वो इतना भी पता नहीं क्या हुई? वो लव का आविष्कार तो चाइना में हुआ था, क्योंकि इसका कोई गारंटी है ही नहीं। भैया, बाबा एवरीबॉडी, क्या कर रहे हो भैया? अगर आप लोगों ने मेरे को वीडियो देख रहे हो, लाइक करो, कमेंट करो, सबसे बड़ा सब्सक्राइब करो भैया। बाय। मैं तो बिखला गया रे बाबा। ढक के टिक्का। ओए, ये नहीं छोड़ूंगा। ये ले, ओए।